अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बिराओ क्या हाल है? तबीयत से ठीक है। मैं उमर फरूक तो सारे पे यूट्यूब चैनल वसेब दरंग। दोस्तों बिराओ क्या हाल है? तबीयत से ठीक है। आज वाल तो विलेज टूर दोस्तों बिराओ आज तुम्हारे वास्ते एक ऐसा बंदा घन के हैं जरा जरा नाम आखरत की तैयारी करें यानी कि कब्र खटें उन्होंने एक्सपीरियंस पुछते हैं उन्होंने को। हाँ उसाजी तो कितनी अरसा ठीक है? 40 साल कोई अंदाजा है कितनी बंदे तुसा पूरे बेशुमार है अंदाजा 2000 1000 1500 ते अगते दा क्या इरादा है तुहाडा हुण? अगू ते बड़े सू अगते बने सो कितनी अरसे तक बने सो अंदाजा? अरसे तक जीते रहो। अच्छा हां ए हर इलाके च जरा ना आप वाला सिस्टम है कब्र खटण दा। तुहाडे पासे केरी कब्र दा रिवाज है? अक्सर दे हैं कहीं तो किथा केरा रिवाज है कहीं दा केरा रिवाज है। तुहाडे पासे सामी दा रिवाज है? अच्छा ये दसाओ साजी अक्सर उत्ते जरा ना घड़े रखे ने कोई बंदे सिल्हा देंदे कोई बंदे किवें कोई किवें। तुहाडे पासे केरा रिवाज है? सिल्हा देंदे उवें तुसा बड़ा सारे गिंदे वे कब्र उस्ताद होनी को जल्दी हुन जुलदे से ए आए बैठन घा गिनानी में साजी जुलदे से ने घा देंदे से चोखा जरूरत है तो को आदमान ए कपड़ा वाल तो को आप पोसी साजी तुसा काप दे सो ठीक है से जुलो वाल राल मेल कपने है। तू आ तू फोटो बना फोटो सा बड़े ने तू घा का यका तू कब्र खटन ते वदरा ना इडे इडे लाग ते पता लगे। हां चल असा खटिया दई ना हां वाल लग सी पता हां ये हाल बिल्डे जे खटे ना इवे रो बढ़िया बनाया है अस्सलाम मरदूद आसी आसी याद के दिया सा लम दू दफा की करने नीचे ये बात संग कर नीचे भाई किथवा ने लागणी खोल खोल हाँ सही दोस्तों मेरा आज का विलेज टूर तो किमें लगे उम्मीद करें तो पसंद आया उसी विलेज टूर
ते अज दे व्लॉग दा करने पे एंड। सारे चैनल को सब्सक्राइब करे सो, लाइक करे सो, शेयर करे सो। इंशाल्लाह मिल सो जल्द नवे व्लॉग है। अस्सलाम वालेकुम।